Good morning all of you. How are you? Fine. So students, today we are going to read lesson number 16, that is Hanuman, from your English reader book. You all know about Hanuman, but we are going to read about Hanuman's past life when he was a baby. So before reading the lesson, let's have a look to the new words that comes in the lesson. First is naughty, N-A-U-G-H-T-Y, naughty. Naughty ka meaning nutkhat. Freed, freed matlab apne aap ko free karwa lena, azad karwa lena, kisi bandhan se. Jaise ki aapko kisi ne pakad liya hai, to aap usse apne aap ko chhuda lete hai. That is freed. Free होता है, but यहाँ freed है, because past form is there. Plump, plump का meaning क्या होता है? मोटा. Puffed, P-U-F-F-E-D. Puffed का meaning होता है puffy, फूला हुआ. Thought, thought means सोचना, आपके विचार. Thought. Next is fruit, you all know फल. Smacked, smacked क्या होता है? आपकी मम्मा को भी जब गुस्सा आता है तो वो क्या करती हैं, अपने हैंड से आपको स्लैप लगा देती है ना, दैट इज स्मैक्ड, पनिश दे आपको, पनिश करने के लिए. क्राई, क्राई का मीनिंग होता है रोना, यहाँ पर क्राइड है बिकॉज दिस इज द पास्ट फॉर्म ऑफ क्राइड. ये हम क्राइड यहाँ पे यूज हुआ है क्योंकि ये हमें पास्ट के बारे में बता रहा है, क्राइड. सो लेट्स स्टार्ट reading the lesson. Long ago, long ago means बहुत पहले, बहुत पहले, पुरानी बात है ये. हनुमान was a naughty baby. मैंने पहले ही आपको बताया कि हनुमान की past की बात हम पढ़ रहे हैं, हम उस story को read कर रहे हैं जब हनुमान एक छोटा सा naughty baby था, बहुत नटखट, जो किसी की बात नहीं मानता था. So was here tells us about that we are reading here about Hanuman's past. In past, Hanuman was a naughty baby. Kaisa baby tha? Naughty. We all know that. Bachpan mein sab babies hote hain. But Hanuman kaisa baby tha? Naughty. So naughty is a describing word. Jo Hanuman ji ko describe kar raha hai ki wo ek naughty baby thi. He was fat and plump like other babies. जो हनुमान जी हैं, वो कैसे थे? Fat थे, मोटे थे और plump थे. Plump मतलब कि गोल मटोल से. आपने देखे होंगे छोटे babies कितने fat और गोल मटोल से होते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं. But he was the son of the god of wind. किसके son थे वो? किसके बेटे थे? God of wind, पवन पुत्र थे. God of wind, पवन, पवन पुत्र बोलते हैं. So he was very strong. तो वो कैसे थे? He was very strong. He could also fly. Could जो है यहाँ पे past form है. Can को could में change किया गया है because we are telling here about the past story. He could also fly. वो fly भी कर सकते. One day, baby Hanuman got up in the morning feeling very hungry. एक बार क्या हुआ? हनुमान जी सुबह सुबह उठे, but और क्या feel कर रहे थे? बहुत hungry feel कर रहे थे, बहुत भूखा. अब यहाँ देखो goat है जो वो past को show कर रहा है. अगर present होता तो get होता. Get goat. Get का जो past form होता है वो होता है goat. इससे हमें पता चल रहा है कि पास्ट की बात हो रही है. द सन वॉज जस्ट कमिंग अप इन द स्काई. और सन अभी बस स्काई में आया ही था. इट लुक्ड राउंड एंड राउंड. कैसा दिख रहा था वो? राउंड एंड राउंड. लुक, लुक, लुक का जो पास्ट फॉर्म है वो क्या होती है? लुक. अगर हम पास्ट की बात कर रहे हैं तो हम लुक के प्लेस पर लुक्ड यूज करेंगे. बेबी हनुमान
thought it was a fruit. और बेबी हनुमान जी ने क्या सोचा कि वो कोई फ्रूट है क्योंकि वो रेड कलर का दिख रहा था. अभी अभी सूरज सिर्फ निकले ही थे, अभी वो स्काई में आए ही थे. सो ऑल दीज वर्ड्स वॉज देन कुड हियर गॉड देन लुक्ड थॉट ऑल दीज वर्ड्स आर शोइंग द पास्ट हियर. Past, that we are talking about past. Next page, he wanted to eat it. So, he flew up into the air. He took the sun in both his hands and smacked his lips. Kya kiya? Hanuman ji ne socha ki jo wo sky mein unhe red color ka round round dikh raha hai, wo koi fruit hai. So he wanted to eat it. वो उसको खाना चाहते थे. So he flew up. आपको पता है, he was the son of god of wind. वो बहुत strong थे, वो fly कर सकते थे. तो वो जल्दी से sky की तरफ उन्होंने उड़े और उससे sun को अपने hand में ले लिया. And smacked his lip. You can see in this picture that वो उनके lips को smack कर रहे हैं, खींच रहे हैं. The sun cried. और सन ने बहुत जोर से क्राई किया. What are you doing? क्या कर रहे हो तुम? Baby Hanuman said, you are a fruit, so round and big. I am hungry. I am going to eat you up. Here you can see that this is in present form. That क्या कहा था उन्होंने कि यू आर अ फ्रूट, तुम एक फ्रूट हो जो राउंड है, बिग है. आई एम वेरी हंग्री, सो आई एम गोइंग टू ईट यू अप. मैं तुम्हें खाने जा रहा हूँ. एट दिस द सन ग्रू हॉट विद एंगर. और इस बात पर सन को बहुत ज्यादा गुस्सा आ गया. ही फ्रीड हिमसेल्फ फ्रॉम बेबीज हनुमान्स स्मॉल बट स्ट्रॉन्ग हैंड. और सन ने अपने आप को बेबी हनुमान के हैंड से फ्रीड कर लिया, मतलब फ्री कर लिया, छुड़ा लिया. वो बहुत स्मॉल हैंड्स थे लेकिन बहुत स्ट्रॉन्ग हैंड्स थे. द सन गेव बेबी हनुमान अ स्लैप ऑन वन चीक. और सन को बहुत गुस्सा आया कि ये कैसा बच्चा है, ये मुझे ही खाने लगा है फ्रूट समझ के. और सन ने हनुमान जी को एक स्लैप लगाया. देयर वॉज अ लाउड साउंड. और उस स्लैप की कैसी साउंड थी, बहुत लाउड थी, बहुत दूर दूर तक सुनाई थी. पुअर बेबी हनुमान फेल टू द ग्राउंड एंड लैंडेड अपॉन हिज अदर चीक. और जो हनुमान है वो ग्राउंड पर जाके गिरे और उनका जो एक चीक है वो कहाँ था, लैंड पर सीधा जाके. देखो, लुक एट दिस पिक्चर, आप देख सकते हैं, यू कैन सी कि हनुमान जी का वन चीक कहाँ पे लैंड किया, ग्राउंड पर, जोर से गिरे वो. एज अ रिजल्ट बोथ हिज चीक्स वर हर्ट. और वो इतनी जोर से स्लैप लगाया, वो इतनी जोर से ग्राउंड पे गिरे, उनका रिजल्ट क्या हुआ कि उनके दोनों चीक्स से जो उन पर बहुत चोट लगी. दे गोट पफ्ड. और क्या, कितनी चोट लगी कि वो पफ्ड हो गए, फूल गए वो. एंड स्वोलन. और सूज गए. चोट लगने पर आपने भी देखा है स्वेलिंग आ जाती है, बट हनुमान जी के जो चीक्स हैं वो भी पफी हो गए और स्वोलन हो गए और थोड़ी सी स्वेलिंग आ गई. एंड टू दिस डे हनुमान हैज पफ चीक विच गेव हिम द लुक ऑफ अ मंकी. और उस दिन से हनुमान जी के जो चीक्स हैं वो पफ्ड हैं, वो फूले ही रह गए. और जो उन्हें कैसा लुक देता है, कैसे दिखते हैं वो, एक मंकी जैसे दिखते हैं. दिस इज द स्टोरी बिहाइंड हिज पफ्ड चीक्स. ये स्टोरी है, पहले उनके चीक्स नॉर्मल थे, कैसे पफ्ड हुए, ये स्टोरी है. दिस इज द स्टोरी कि एक बार हनुमान जी ने, उन्होंने सोचा कि ये फ्रूट है, वो उसे खाने के लिए स्काई में उन्होंने फ्लाई किया और सन को गुस्सा आया, सन ने एक स्लैप लगाया जोर से एंड उनके जो चीक्स हैं वो हर्ट हुए. और आफ्टर दैट डे उनके जो
cheeks hain wo puffed reh gaye and that gave him a look of a monkey. So in this lesson you have learned about so many past words, past form words jo past ke liye use hote hain. So you have to read them carefully. Like there are so many words like flew, wanted, took, cried, then grew, freed, here fell, puffed. So many words that are showing the past. Okay, so you have to underline these words. Okay students, that's all, and you have to read it carefully. Thank you.